أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صدق اللہ العظیم. یہ دو آیتیں سورہ الفتح کی ہیں اور سورہ فتح جو ہے وہ مدنی سورت ہے. دیکھیں اگر کبھی آپ غور کریں کہ یہ سورتوں کی ابتدا میں لکھا ہوتا ہے سورۃ الفتح مدنیۃ یا سورۃ الانعام مکیۃ, یعنی یہ مدنی اور مکی کا یہ لفظ اگر ہم عموماً اس کے اوپر غور نہیں کرتے کہ یہ اگر معلوم ہو جائے کہ یہ مدنی اور مکی کا کیا مطلب ہے تو پھر قرآن کو سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. آسان کیسے ہوتا ہے کہ وہ قرآن جو ہجرت سے پہلے نازل ہوا ہے اور وہ 13 سال بنتے ہیں, اس کو مکی قرآن کہا جاتا ہے. اور وہ جو ہجرت کے بعد نازل ہوا ہے اس کو مدنی قرآن کہا جاتا ہے. تو یہ مکی اور مدنی کی بحث یہ ایک بہت بڑا قیم علم ہے جس سے عموماً ہمارے مدرسین جو درس دیتے ہیں وہ بھی اس کو ڈسکس نہیں کرتے ہیں. اور عموماً ہمارے ہاں جو ٹاپک دیے جاتے ہیں اس میں بھی کبھی اس کو ڈسکس نہیں کیا جاتا. تو میں آپ کے سامنے اس لیے آج اس کو رکھ رہا ہوں کہ آپ کے علم میں یہ اضافہ ہوگا کہ ہمیں اگر یہ معلوم ہو جائے کہ یہ قرآن مکی ہے یا یہ سورت مکی ہے یا یہ آیت مکی ہے تو اس کو سمجھنے میں اتنی آسانی ہو جاتی ہے کہ آپ حیران ہو جائیں گے. یعنی 13 سال قرآن جو ہجرت سے پہلے نازل ہوا ہے وہ ایک ون پوائنٹ ایجنڈا ہے, ایک ہی ہے, اور وہ ہے عقیدہ. عقیدے کے 3 رکن ہیں. عقیدہ 3 چیزوں پر مشتمل ہے, توحید, رسالت اور آخرت. اب آپ ذہن میں رکھیں کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ مکی سورت ہے یا مکی آیت ہے تو پھر یہ 3 چیزیں فوراً آپ کے ذہن میں آنے چاہیے کہ اس میں کیا چیز زیر بحث آئے گی, توحید, رسالت اور آخرت. اور جو مدنی ہے اس کے اندر پوری زندگی انسانی جو ہے وہ ساری ڈسکس ہوتی ہے. نکاح بھی ہے, طلاق بھی ہے, جنگ بھی ہے, صلح بھی ہے, بین الاقوامی معاملات بھی ہیں, یہ سب کچھ پوری گویا کہ پوری زندگی اس میں ڈسکس ہوتی ہے. نجی زندگی بھی, انفرادی بھی, اجتماعی بھی, جماعتی بھی, غیر جماعتی بھی, سب کچھ. حتیٰ کہ ایک خاتون جو ہے وہ جب اس کو خاوند یہ کہتا ہے کہ تو میری ماں کی طرح ہے تو, اور وہ اس وقت ہے بھی بوڑھی, اس کیفیت میں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کھڑی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھ رہی ہے کہ یا رسول اللہ یہ کیا ہوا, میرے تو بڑے بڑے بچے ہیں اور میرا خاوند تو خود بوڑھا ہو گیا, میں بھی بوڑھی ہو گئی, اب مجھے ماں بنا لیا, میں کدھر جاؤں, میں تباہ ہو گئی, میرے بچے تباہ ہو گئے. یہ کیفیت بیان کر رہی. لیکن دیکھیے یہ نکاح اور طلاق گھریلو زندگی کی بات ہے نا, اور ایک خاتون سے تعلق رکھتی ہے. تو جو ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ سورہ مجادلہ مدنی ہے تو آپ کو فوراً سمجھ آئے گا کہ اچھا اس میں وہ مکی ٹاپک جو ہے وہ آتا تو ہے لیکن وہ اصل نہیں ہے. اصل کیا ہے؟ وہ گھریلو معاملات. تو یہاں بھی اب یہ کہ جو پوری لائف ہے اس کے سارے شعبہ جات ہیں زندگی کے,
वो मदनी कुरान में डिस्कस हुआ। लेकिन इसके ऊपर कभी आप सोचें कि वन पॉइंट एजेंडा 13 साल डिस्कस किया गया और बाकी सारी लाइफ उसके सारे शोबजात को 10 साल के अंदर मुकम्मल कर लिया गया। बज़ाहिर तो उसको ज़्यादा वक्त मिलना चाहिए था, लेकिन मैंने भी एक दफ़ा अपने एक उस्ताद जो तफसीर पढ़ाते थे अज़हर यूनिवर्सिटी के वो थे, मैंने उनसे यही सवाल किया कि उस्ताद ये बात बज़ाहिर समझ नहीं आती कि एक पॉइंट को एक मौजू को 13 साल डिस्कस किया गया और सारी ज़िंदगी के मौजूआत को जो है वो 10 साल के अंदर मुकम्मल कर दिया गया। कहा मेरी ज़िंदगी में पहली दफ़ा किसी स्टूडेंट ने ये सवाल किया। तो मैंने कहा उस्ताद ये मुझे समझ नहीं आती। तो वो कहने लगे कि बात ये है कि तौहीद अकीदा ईमान ही तो असल है, असल ठीक हो ना, बुनियाद ठीक हो तो फिर जो इमारत उसके ऊपर बनाई जाती है वो ठीक रहती है, और अगर ईमान और अकीदा ही कमज़ोर होगा ना, आप जो मर्ज़ी ऊपर इमारत बनाएं वो ज़्यादा देर ठहर नहीं सकती। ये उन्होंने कहा, इसलिए इसको टाइम ज़्यादा दिया गया। तो अब ये जो सूरत है ये मदनी है। अब इसमें आप देखें कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सूरतें जो मदनी आपके ऊपर नाजिल हुई हैं, हम तो कुरान का तर्जमा पढ़ने के लिए वक्त नहीं निकाल सकते ना, और इसको समझने के लिए वक्त नहीं निकाल सकते, है ही नहीं हमारे पास वक्त। इतनी मसरूफ़ ज़िंदगी हो गई है, इतनी मसरूफ़ ज़िंदगी हो गई है, और मैं बाकियों को तो क्या कहूँ, ख़ुद जमात इस्लामी के इस मरकज़ और इस सूबे के अंदर जो वर्कर हैं वो भी, और जो हमारे कायदीन हैं वो भी, वक्त नहीं है कि हम कुरान को पढ़ें। पिछली दफ़ा किसने मुझे बताया कि सिराज साहब ने, मुसलम ने फरमाया कि मैंने मदीना में ये अज़म किया कि मैं रोज़ाना एक पारा पढ़ूंगा, वो मुश्किल हो गया है ये काम करना। आप मुझे बताएं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई बड़ा दाई हो सकता है, उनसे ज़्यादा कोई काम कर सकता है? नहीं कर सकता। यानी इसमें मैं अपने आप को भी शामिल कर रहा हूँ, ये ना आप समझे कि मैं नहीं हूँ, लेकिन हमारी स्टाइल जो है ऑफ लाइफ ऐसा हो गया है कि कुरान के लिए वक्त नहीं हमारे पास। वरना तो आप देखें इसकी तकसीम अगर की जाए, कभी आपने देखा कि ये नीचे लिखा होता है मंजिल 6, मंजिल 2, मंजिल 7, ये क्या चीज़ है? कभी गौर किया इसके ऊपर? जिस तरह हम ये मदनी सूरतुल फतह मदनीयतुन, सूरतुल अल अनआम मक्कीयतुन, कभी गौर नहीं ना किया, इसके ऊपर भी कभी गौर नहीं किया कि ये मंजिल का क्या मतलब है। मंजिल का माना होता है जगह, स्टॉप। अब आप देखें हम उर्दू में मंजिल मकान को कहते हैं या वो जो स्टोरी है उसको कहते हैं। सहाबा का जो तिलावत की जो रूटीन है वो ये है। तिलावत की रूटीन का क्या मतलब? अब आप देखें कि एक मंजिल जो है, एक सहाबी रोज़ाना इतनी तिलावत करता है, यहाँ के स्टॉप करता है, अगले दिन फिर दूसरी मंजिल शुरू होती है, तीसरी, तो 7 मंजिलें हैं कुरान में। तो कितने दिन में कुरान मुकम्मल हुआ? 7 दिन में कुरान मुकम्मल हो। ये सहाबा की रूटीन है, इसलिए ये मंजिल लिखा हुआ है। हम कितना करते हैं? हम तो साल में भी एक दफ़ा कुरान नहीं पढ़ते। तो ये मैं कह रहा हूँ कि हम इतने बिजी हो गए हैं, उन्होंने 2 सुपर पावर को भी डैमेज कर दिया, 2 बड़ी सुपर पावर को ख़त्म कर दिया और अल्लाह के इस दीन को नाफिज कर दिया, उनके पास वक्त कहाँ से आ गया? थे तो हमारी तरह ही ना इंसान। लेकिन एक चीज़ जब उसको करना इंसान तय कर लेता है तो हो जाता है। यानी यूं समझें कि मंजिल के अंदर तकरीबन 5, 5.25 पारे आते हैं हर नमाज के साथ। हमें क्या असल में हमारे स्टाइल क्या है, मस्जिद में जाएंगे सुनते भी लेट पढ़ेंगे या उसके फिर बाद पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब है क्या, हम जाते ही साथ जो बैठा उसके साथ गुफ्तगू शुरू कर देंगे, लगता है कि सारी गुफ्तगू सारे काम जो है ना वो इधर ही, जो 15 मिनट सुन्नतों के लिए थे या नफल के लिए थे वो अब इसके साथ लगा दिए। मैंने इख्वानियों को देखा है कभी ऐसा नहीं करते, मस्जिद में आएंगे आते कुरान तो उनकी जेब में होता है, बस वो जो ही सुनते पढ़ेंगे उसके बाद खोल के बैठ जाएंगे पढ़ते रहेंगे। अब आप देखें ना
कि एक पारा अगर एक नमाज के साथ पढ़ लिया जाए, एक पारा, और पारे पे मैं नहीं समझता हूँ कि 20 मिनट से ज़्यादा लगते होंगे। अगर हम दो सुनते हैं या दो नफल नमाज के बाद पढ़ते हैं, तो दो सुनते हैं या चार सुनते हैं नमाज से पहले भी पढ़ते हैं ना, तो उनको पढ़ने के साथ बाकी जो वक्त है वो हम गप्पे मारने की बजाय कुरान ही पढ़ लें, तो मैं समझता हूँ कि चले पूरी मंजिल ना सही, आधी तो हो जाएगी, चले मंजिल ही ना सही, एक पारा तो हो जाएगा। और एक पारा भी अगर हम रोज़ाना पांच नमाजों के साथ तय कर लें कि ये हो जाएगा, तो आप समझे महीने बाद क्या हो जाएगा, कुरान मुकम्मल हो जाएगा। हमारी आदत नहीं है, हम अपनी ज़िंदगी की इस स्टाइल को इस तरफ लाए ही नहीं, बिल्कुल नहीं लाए। तो मैं बात ये कर रहा हूँ कि ये साहबा जिन्होंने इस कुरान को इस हैसियत से समझा कि 13 साल ये मक्का में उतरता रहा, एक ही पॉइंट को डिस्कस करता रहा, और वो है अकीदा, तौहीद, रिसालत और आखरत। इसको उन्होंने मजबूत किया। फिर आप देखें कोई दुनिया भी उनको मुसख़र ना कर सकी, माल और दौलत भी उनके सामने कोई चीज़ नहीं था, ना उनको कोई खौफ मुतसर कर सका, ना उनको कोई ताकत मुतसर कर सके। अब आप यूँ समझिए कि ये जो सूरत हम पढ़ने लगे हैं, इसमें ये हालात या मौजूआत मदीना के होंगे, क्योंकि ये लिखा हुआ ना सूरतुल फतह मदनियतुन। अब मैंने आपको बताया कि सारी ज़िंदगी के बाकी सारे मौजूआत मदीना में डिस्कस हुए हैं, एक अकीदा मक्का में हुआ, और इसमें लिखा है कि ये मदनी है सूरह फतह। तो अब इस लिहाज से आप देखें कि ये जो इसमें वाक़ियात आ रहे हैं वो मदीना के होंगे। हुआ ये कि 13 साल हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में रहे, फिर आपने हिजरत फरमाई, मदीना मुनव्वरा गए, और वहाँ 6 साल के बाद आपने ख्वाब में देखा, उसका ज़िक्र कुरान में आया है, कि आप अपने साथियों को लेकर उम्रे के लिए जा रहे हैं। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान करवा दिया कि जो हमारे साथ उम्रा करना चाहता है वो हमारे साथ चले। 13 साल मक्का में, मक्का तो छोड़ना पड़ा ना, और एक जंग लड़ी बदर भी मक्का वालों के साथ, एक उहद लड़ी और अहज़ाब भी लड़ी, 3 जंगें लड़ चुके हैं। इस पस मंज़र को आप ज़हन में रखें, 3 जंगों में, अहज़ाब में भी शिकस्त दी, बदर में भी शिकस्त दी, उहद में भी इब्तदा में शिकस्त दी, लेकिन जो मौर्रिख है वो ये लिखता है कि फतह और शिकस्त कहते हैं कि मैदान किसके हाथ में रहा, उसको फतह कहते हैं। तो उहद का मैदान, हालांकि 70 सहाबा शहीद हो गए, लेकिन क्या ये लोग जो मक्का से आए थे ये तो मैदान छोड़ के वापस चले गए, पलट गए, क्या मदीना की तरफ नहीं जा सकते थे? मदीना में एंटर हो जाते, मुकम्मल कब्ज़ा हो जाता, लेकिन अल्लाह ताला ने उनकी अकल को ये काम नहीं करने दिया। वहीं उसी खुशी के अंदर, उसी खुशी के अंदर कि हमने 70 जो है ना बदर का जो है हमने बदला ले लिया है, इसी खुशी के अंदर वो पागल हो गए और वो वापस मुड़ गए। रास्ते में कहीं जिक्र पड़ाव डाला, उनको ख्याल आया कि ये तो हमसे बहुत बड़ी गलती हुई, हम मदीना की तरफ जाते, मदीना में तो सिर्फ थी ही औरतें या यहूदी थे, तो मुसलमान तो अपनी मुसीबत में थे, उनके 70 लोग शहीद हो गए, वो तदफीन में लगे रहे, सारा मुश्किलात थी, ज़ख्मी अलग थे। तो उन्होंने कहा अच्छा अब दोबारा पलट के जाते हैं। जब उन्होंने दोबारा पलटने की बात की तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उहद में अपने उनकी तदफीन करने के बाद मदीना मुनव्वरा पहुँचे और आपने कहा कि जिस शख्स ने हमारे साथ शिरकत की है उहद के अंदर वो एक नई जंग के लिए तैयार हो जाए। ज़ख्मी लोग हैं, मतलब जंग जिसके अंदर 70 लोग, हर घर का तकरीबन एक आदमी शहीद हो चुका था, किधर जाना है, जंग के लिए चलो। इस कैफियत में, और ये भी कहा कि जो शरीक नहीं हुआ वो नहीं जाएगा हमारे साथ, ताज़ा दम आदमी नहीं जाएगा, वही जाएगा जिसने वहाँ शिरकत की, ये एक और आजमाइश थी। तो ज़ख्मी भी निकले, ऐसी रिवायात भी आती हैं कि एक ज़ख्मी चल नहीं सकता था, दूसरा चल सकता था, लेकिन
वो नबीना था, नबीना ने उस ज़ख्मी को अपने कंधे पे उठा के शुरू कर दिया सफ़र। अल्लाह के रसूल का हुक्म है, जा रहे हैं। ये कैफियत जब वो वापस पलटना चाहते थे उनकी अबू सुफियान की क़ियादत में कि हम मदीना पे दोबारा हमला करें, उन्होंने कहा तुम वापस पलटने, किसी ने उनको ख़बर दी तुम वापस पलटने की बात करते हो, वो तो तुम्हारे पीछे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी फ़ौज लेकर आ रहा है, तुम किधर वापसी का सोच रहे हो। तो यहाँ से उनके हौसले पस्त हो गए। ये वो बात है कि इस जंग के अंदर भी, अहज़ाब में भी, बदर में भी, जिनको शिकस्त से दोचार होना पड़ा, उनके घर की तरफ जाया जाए, आ बैल मुझे मार, ये तो वही बात है ना। लेकिन 1400 लोग इस काम के लिए कि हम जाएंगे उमरा करने के लिए। अब आप देखें कि ये जो सूरत है ये आगे चल के पूरे हालात बयान करती है, और एक तहरीक से ताल्लुक़ रखने वाले आदमी के लिए इस सूरत के अंदर बड़े सबक हैं, बड़े आजमाइशें हैं, बड़ी आजमाइशें हैं। लेकिन ये कि ये लोग भी आखिर इंसान ही थे ना हमारी तरह, इस तहरीक के फ़र्द थे, इस जमात के फ़र्द थे, कैसे उन्होंने ये सब कुछ कबूल किया। देखें कि ये 1400 नफूस जो हैं ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ियादत में और मदीना मुनव्वरा से निकलते ही बेर अली एक जगह है, आबार अली के नाम से है, वहाँ अब तो मदीना वहाँ पहुँच गया है, रिशा शहर वहाँ तक पहुँच गया है, वहाँ से एहराम उन्होंने चेंज किया, एहराम दो चादरें वो पहन लीं, और फिर उसके बाद अपने कुर्बानी के जो जानवर थे वो भी साथ लिए, क्योंकि उस वक्त उमरे के लिए भी कुर्बानी का जानवर किया जाता था, तो वो भी साथ लिए। और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, ये वो सदाएं थीं जो वहाँ से बुलंद करते हुए ये लोग मक्का की तरफ रवाना हो गए। आज का कोई मोटरवे तो थी नहीं, अब तो मोटरवे है वहाँ, तरीकुल हिजरा जो है उसको उसका नाम है, जिस हुजूर सल्लम ने जिस रास्ते पर आपने सफ़र किया था उसी रास्ते पर अब वो मोटरवे बनाई गई है, उसको तरीकुल हिजरा कहते हैं। तो ये लोग उस सहरा के अंदर से ऊँटों पर, खच्चरों पर, पैदल, इस तरह यानी एहराम की हालत, और मदीना मुनव्वरा मक्का मुकर्रमा से तकरीबन 400 किलोमीटर है। ये सफ़र कितने दिन में तय किया होगा ज़रा हम तसव्वुर करें। हम भी इसी तहरीक के कारकुन हैं, वो भी इसी तहरीक के कारकुन हैं, ठीक है, उम्रे के लिए जा रहे हैं लेकिन दुश्मन के मुंह की तरफ जा रहे हैं, सीधी सीधी दुश्मनी पहले से है, कोई सुलह तो नहीं हुई हुई ना, ये ख़तरा अपनी जगह है, लेकिन ये है कि वो जा रहे हैं। और मक्का मुकर्रमा जब वो पहुँचते हैं तो एक वहाँ मस्जिद हराम का एक दरवाज़ा है, उसका नाम है बाबुल उम्रा, यानी उम्रे वाले लोग जो हैं वो उससे दाखिल होते हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसी तरह कि हम इस दरवाज़े से दाखिल होंगे, लेकिन जो सामने था वो खालिद बिन वलीद अपने, एक रिवायत में आता है कि 600 घोड़सवारों के साथ, कुछ आता है 300, बहरहाल वो अपने इस दस्ते का कमांडिंग करते हुए वो सामने आ गया और इत्तला मिली कि हम तुम्हें मक्का में दाखिल नहीं होने देंगे। वही बात जो 450 किलोमीटर सफ़र करने के बाद ये इत्तला मिले कि ये तो उमरा नहीं हो सकता, और ये काबा की तारीख में पहली दफ़ा था कि काबा के मुतवल्ली जो हैं उन्होंने लोगों को काना काबा में दाखिल होने से रोक दिया, ये पहली दफ़ा हुआ। वगरना वहाँ तो ये है कि अगर कबायल की दुश्मनियाँ चलती थीं, लेकिन यूँ रोकता कोई नहीं था, कुरैश कम अज़ कम नहीं रोकते थे, क्यों, मुतवल्ली तो वो थे, लेकिन इस वक्त रोकने वाले कुरैश ही थे। खालिद बिन वलीद इस दस्ते का, और बाकी वो जो इंटेलिजेंस जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तक जो मालूमात पहुँच रही थी वो यही पहुँच रही थी कि ये किसी सूरत हमें दाखिल नहीं होने देंगे। बहरहाल हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत के तहत कहा कि ठीक है, हम बाबुल उमरा से दाखिल नहीं होते, हम दूसरी तरफ से आ जाते हैं, हिकमत, हम लड़ाई नहीं चाहते, हम एहराम की हालत में हैं, हम बहरहाल एहतराम करेंगे
इस जगह का जो अल्लाह का घर है कि वहाँ लड़ाई नहीं। अब आप देखेंगे वो पहाड़ी इलाका है और संगलाख पहाड़ है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी मक्का में पैदा हुए, वहीं भेड़ बकरियाँ चराईं, उसके एक एक पहाड़ को जानते थे। लेकिन बहरहाल इंसान तो इंसान है। आपने फरमाया कोई ऐसा शख्स है जो हमें मक्का की इस हदूद से नहीं दूसरी हदूद से गाइड करते हुए हमें पहुंचा दे, रास्ता कोई जानता है। अरबी में उसको दलील कहते हैं। तो एक साहबी, उन्होंने कहा जी मैं, कहा ले चलो। अब 1400 लोग हैं, एहराम की हालत में हैं, उनके जानवर भी साथ हैं और पानी भी हर एक ने अपने अपने साथ लिया हुआ है। पानी तो पीने को नहीं मिलता ना वहाँ, तो वो भी है, खाने पीने की चीज़ें भी होंगी। वो साहबी इस पूरे लश्कर को जो 1400 नफूस पर मुश्तमिल था और जानवर और सामान और ये सारा कुछ, वो उन पहाड़ों के और पहाड़ों का जो आपको पता है जो पहाड़ी इलाके के रहने वाले हैं, एक पहाड़ का भी अगर आप रास्ता भूल गए तो पता नहीं किधर जा पहुँचेंगे। वो करते करते वो रास्ता भूल गए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदाज़ा हुआ कि ये रास्ता भूल गए। कहा तुम रास्ता भूल गए? कहा या रसूलल्लाह लगता कुछ ऐसे ही है। कहा कोई और है? एक और साथी आए, फिर उनके पीछे चले और वो भी इसी तरह न पहुंचा सके उस जगह, रास्ता वो भी भूल गए। पहाड़ी इलाका है और फिर उनको तो गए हुए ही यानी 6 साल हो गए हैं। तो बहरहाल ये है कि वो फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीसरे साथी, वो इस लश्कर को लेके एक जगह है हुदैबिया, और जहाँ आपने नाम सुना होगा सुलह हुदैबिया, वो ये हुदैबिया अब तो मक्का का एक महल्ला है, वो पहले वो बाहर था, वहाँ पहुँच गए। अब आप देखें कि एक लश्कर, एक गाइड ने करते करते थका दिया, फिर दूसरे ने भी थका दिया, तीसरे ने पहुँचा तो दिया लेकिन अब तो थक गए सब लश्कर ही थक गए सारा। तो वहीं पड़ाव डाला और वहाँ एक कुआं था जिससे पानी हासिल करना शुरू किया लोगों ने, अपने लिए भी अपने जानवरों के लिए भी। तो हुआ ये कि जब ये पानी इस कुएं का इतना ले लिया गया कि वो ख़त्म होने को आ गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी गई कि कुआं उसके अंदर पानी अब ख़त्म हुआ चाहता है और बहुत इम्कान है कि लोगों की आपस में लड़ाई हो जाए पानी लेने पर, पानी है नहीं, अपने लिए भी लेना है जानवरों के लिए भी लेना है। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौका पर एक मौजज़ा दिखाया। मौजज़ा वो क्या? आपने फरमाया कि एक बाल्टी में या एक बर्तन में पानी लाओ। उसी कुएँ से पानी लाया गया, आपने उस पानी के अंदर अपना दस्ते मुबारक और दुआ की और कहा कि इसको वापस उसमें डाल दो। अब्दुल्ला बिन उबई रईसुल मुनाफिकीन भी वहाँ मौजूद है, वो ये मंज़र देख रहा है। पानी डाल दिया गया और फिर वो पानी ख़त्म ना हुआ। ये मौजज़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब्दुल्ला बिन उबई ने भी देखा। तो किसी ने उस वक्त उसको कहा कि कमबख्त अब तो सच्चाई मान लिया, देखा नहीं पानी तो ख़त्म हो गया था। कहा जब तक जान में जान है मेरा अकीदा भी मज़बूत है, मुनाफ़क़त का जो अकीदा है उसका उसने इजहार किया कि नहीं नहीं मैं कोई कमज़ोर अकीदे वाला नहीं हूँ। बहरहाल ये मौजज़ा वहाँ हुआ और जो मक्का वाले थे उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये तय कर लिया कि कभी भी दाखिल नहीं होने देंगे। क्यों? कुरान ने इसी सूरत में कहा है कि उन पर जाहिलियत गालिब आ गई, अगर वो दाखिल होने देते हैं तो उनके पल्ले कुछ नहीं रहा। पहले 3 जंगें हार चुके हैं तो अरबों के हाँ तो इनकी हवाई उखड़ गई, ख़त्म हो गए बिल्कुल, और अगर दाखिल नहीं होने देते तो फिर दूसरी बात कि अच्छा ये कुरैश इसलिए मुतवल्ली हैं खाना काबा के कि ये लोगों को खाना काबा से रोक दें, ये बात भी। लेकिन बहरहाल उन्होंने दूसरे को इख्तियार कर लिया कि लोग जो मर्ज़ी कहते हैं कहते रहें लेकिन हम दाखिल नहीं होने देंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये अंदाज़ा किया कि ये हमें नहीं दाखिल होने देंगे तो आपने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया और उनसे कहा
कि उमर आप जाइए और जाकर इनसे डायलॉग करें और इनसे कहें कि हम जंग के लिए आए नहीं हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि या रसूल अल्लाह, आपका हुक्म मानने में मुझे कोई झिझक नहीं है, लेकिन अगर आप मेरी बजाय हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजें तो नतायज बेहतर निकलेंगे, इनकार नहीं है मुझे। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को अपने सफ़ीर के तौर पर भेजा और वो वहाँ गए, लेकिन जो वक्त मुकर्रर था उन्होंने डायलॉग किए, गुफ्तगू की, भई हम तो उमरे के लिए आए हैं, हम तो लड़ने के लिए आए नहीं, चल कर देख लो तुम, हमारे पास तलवार, एक तलवार के अलावा कुछ है ही नहीं। तो इससे पहले कुरैश की तरफ से 3 आदमी गए थे और उन्होंने जाके हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि आप बाज़ आएँ, ये लोग आपको दाखिल नहीं होने देंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनू हवाज़िन एक कबीला ताइफ़ का, वो आप कुरैश का हलीफ था, दोस्त था, उसका सरदार गया था। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप एक कबीले के सरदार हैं, पॉलिटिकल फिगर हैं, आप जानते हैं हम जिस हालत में, हमारा जो लिबास है वो इहराम का है, क्या इस हालत में जंग की जाती है? ये तो जंग के आसार ही नहीं है यहाँ। उसने कहा ये अपनी जगह ठीक, लेकिन बहरहाल आप जो कुरैश आपको दाखिल नहीं होने देंगे। वापस गया हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस गुफ्तगू को उसने नकल किया, कहा कि मैं अपनी आँखों से देख के आया हूँ, ये पूरा का पूरा लश्कर जो है ये जंगी लश्कर ही नहीं है, और ये तुम बहुत बड़ी गलती करोगे कि तुम उनको रोकोगे, अरब क्या कहेंगे तुम्हारे बारे में। उन्होंने कहा जो कुछ भी हो हमने ये जो है वो तय कर लिया कि नहीं दाखिल होने देंगे। बहरहाल उसने कहा कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानते तो फिर मैं भी तुम्हारा साथ नहीं देता। वो चला गया, कबीले को लेकर चला गया जो उनकी मदद के लिए आया था। फिर एक और सरदार को भेजा गया, उसने भी इसी तरह देखा, और फिर एक और सरदार को भेजा गया, उसने जाकर देखा तो उसने भी यही बात की कि आप बाज़ आएँ, यहाँ लड़ाई होगी और हरम के अंदर ये कत्ल वारत होगी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे ये कहा कि तुम किसरा के पास भी जाते हो, रूमियों के पास भी जाते हो, तुमने बड़े बड़े बादशाह, तुम पॉलिटिकल फिगर हो, मारूफ इंसान हो, तो तुम ये देख लो कि हम तो जंग करने के लिए आए ही नहीं। और उस वक्त उसने ये कैफियत देखी, कैफियत ये देखी कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वज़ू फरमाते थे तो लोग वज़ू का पानी आपका नीचे नहीं गिरने देते थे, उसको ख़ुद अपने लिए हासिल कर लेते थे। ये कैफियत, और ये एक फिदाई की कैफियत होती है। इस कैफियत को उसने देखा और वापस जाके उसने यही रिपोर्ट की कि देखो मैंने किस तरह का भी देखा है, दरबार और कैसर का भी देखा है, लेकिन ऐसे फिदाई मैंने नहीं देखे कि जो पानी नहीं गिरने देते। तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर इस सूरत में भी तुम्हारी और उनकी जंग हुई तो वो उसको छोड़ के चले जाएंगे? नहीं हो सकता ऐसा, तो तुम उनको आने दो। बहरहाल ये तीनों सफ़ीर कुरैश के जो हैं नाकाम हो गए। तो फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजा, और वो उस टाइम से ज़्यादा लग गया, मसलन उनको एक दिन में वापस आना चाहिए था, नहीं आए, 2 दिन लग गए। हत्ता कि वहाँ कुरैश ने ये ऑफ़र की हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को कि आप तवाफ़ कर सकते हैं, आप उमरा कर सकते हैं, लेकिन हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये और उनके बाकी साथियों को ये नहीं करने देंगे। तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनको जवाब दिया कि अगर ये उमरा और ये तवाफ़ मेरा रसूल नहीं करेगा तो मैं भी नहीं करूँगा, ये नहीं हो सकता। बहरहाल ये वहाँ गुफ्तगू करते रहे और वापस आने में देर हो गई, लेकिन जो देर हुई उसमें एक अफवाह फैल गई कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद कर दिया गया है। इस बात के ऊपर फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो स्टैंड लिया कि जो एक बहादुर आदमी का स्टैंड होता है और वो बुज़दिल का नहीं होता। कहा हम तो लड़ाई के लिए आए नहीं थे, लेकिन इंतहा कर दी कि इन्होंने हमारे सफ़ीर को, सफ़ीर की हैसियत रखता, उसको ही शहीद कर दिया, तो अब हम उम्र की बात नहीं करते, अब हम किसास की बात करें।
ہمیں قصاص دیا جائے، ہم لڑائی کریں گے، اور اس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وہاں چھوٹا سا درخت تھا، اس کے نیچے آپ تشریف فرما ہوئے اور کہا کہ کون ہے جو عثمان کے قصاص کے لیے میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے؟ عمرے کو بھول جاؤ، اب ہم یہ کام کریں گے، انہوں نے غلط کام کیا۔ بہرحال اس وقت اس درخت کے نیچے جو کیفیت ہے وہ اس صورت میں بیان کی گئی ہے، لیکن درس مکمل نہیں ہو سکتا، اس کو آئندہ پھر مکمل کریں گے۔ یہ وہ درخت ہے جس کے نیچے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں اور وہ بیعت لے رہے ہیں کہ آؤ میرے ہاتھ پہ بیعت کرو، میرا ساتھ دو گے کہ نہیں دو گے۔ آج اس تحریک کا لیڈر یہ دیکھنا بھی چاہتا ہے کہ کون سچا ہے کون جھوٹا ہے، تو وہاں بیٹھے بیعت کے لیے آپ بیٹھ گئے اور صحابہ نے آنا شروع کیا۔ بس میں وہ آیت پڑھ دیتا ہوں کہ یہ بیعت اللہ کے ہاں کتنی اہمیت رکھتی تھی یہ، اور وہ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، یہ جو آپ کے ہاتھ پر اللہ یہ کر رہے ہیں بیعت، یہ آپ کی بیعت نہیں، یہ اللہ کی بیعت کر رہے ہیں۔ ید اللہ فوق ایدیہم، اگر یہ اللہ کی بیعت کر رہے ہیں تو پھر یہ یاد رکھیں کہ اللہ کا ہاتھ بھی ان کے ہاتھوں پر ہے۔ کیا مقام آ گیا ہے، اس اخلاص کی کیا قدر اس کے ہاں ہوئی ہے۔ سیدھی سیدھی موت نظر آ رہی ہے، لڑائی ہوگی موت آئے گی، نہیں جیت سکتے، لیکن اللہ نے کہا فمن نکس فانما ینکس علی نفسہ ومن اوفا بما عاہد علیہ اللہ فسیؤتیہ اجرا عظیما۔ اس کو ہم مکمل کریں گے انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔